हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल इन हेल्प बॉय राजा। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सब कुशल मंगल ही होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज का जो हमारा वीडियो टॉपिक है उसकी ओर बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो टॉपिक है वो तो आपको थंबनेल और टाइटल देखकर पता चल ही गया होगा, लेकिन मैं एक बार और आपको बता देना चाहता हूँ। आज का जो सैम्पल स्पेक है ये है ड्रम बिल्डअप का। फ्रेंड्स, ये न्यू ड्रम बिल्डअप है, किसी भी यूट्यूब चैनल पर शायद ही अपलोड होगा, लेकिन मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहा हूँ जो एकदम बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, इसको अब एक करके सुनते हैं। फ्रेंड्स, आप इसको थोड़ा सेट कर लीजिएगा क्योंकि मैं अभी 128 बीपीएम पे सेट किया हूँ। और फ्रेंड्स, इस जिप फाइल में पासवर्ड लगा है, तो अब वीडियो पूरा देखें, इसकी बिल्कुल भी ना करें। और हाँ फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि हम रोज़ाना ऐसी न्यू सैम्पल पैक आपको फ्री में अपलोड करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो टॉप 10 ड्रम बिल्डअप है फ्रेंड्स, ये किसी भी यूट्यूब चैनल पर अभी तक शायद ही अपलोड हुआ होगा। फ्रेंड्स, आपको मैं न्यू सैम्पल्स पैक दे रहा हूँ, इसलिए फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता है, तो एक लाइक कीजिएगा और एक कमेंट भी कीजिएगा कि ये आपको कैसा लगा। और फ्रेंड्स, अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको हमारा ड्रम बिल्डअप सैम्पल्स पैक? फ्रेंड्स, अगर अच्छा लगा होगा तो फ्रेंड्स आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और आपके जो भाई बहन आस पास के पड़ोस वाले जो भी म्यूज़िक प्रोडक्शन में प्रोडक्शन में कुछ इंटरेस्ट रखते होंगे तो उनके तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचा दीजिएगा, जिनसे उनको कुछ हेल्प मिल सके। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड, लव यू टू ऑल, बाय बाय, टेक केयर।